This is Ashijan. This is another video on capital gain. In the last video of capital gain, we have briefly discussed what kind of income will be considered as capital gain. First, we have discussed about capital, that is what kind of asset will be included in capital asset under section 214. Then we have discussed two types of gain, that is short-term capital gain and long-term capital gain. Now today we will discuss about section 48, that is methods of calculation of capital gain. But before I start this, first of all we need to identify, and or you can say before we need to see what will be the period of holding for different types of capital asset. So dekhiye, I have already written these number of examples so that we have enough confidence to move forward. So first asset is house. So first we need to see whether this is a capital asset or not. Yes, this is capital asset. Then whether what will be the period of holding for the short term capital gain. So this will be up to 2 years. Same for land. Yes, it is capital asset, and short term capital gain will be period of holding up to 2 years. Then personal computer, this is not a capital asset and there will be no period of holding, neither short term capital gain nor LTCG. Then jewelry, yes, this is capital asset and the period of holding for short term capital gain will be up to 3 years or 36 months. Same for diamonds. Equity shares, yes, this is capital asset and the period of holding in the case of short term capital gain will be up to 12 months. Goodwill of a business, yes, this is capital asset and the short term capital gain, or you can say the period of holding, will be up to 36 months or 3 years. Then urban agriculture land, this is urban agriculture land, not a rural agriculture land. This is a exception case, that is this is rural agriculture will be in negative list, but urban agriculture land is in positive list, that is this is considered as capital asset. So yes, this is capital asset and the period of holding for the short term capital gain will be, this is land, that is that is up to 24 months or 2 years. Then debentures of Z Limited, yes, this is capital asset and the period of holding will be up to 1 year or 12 months. Then gold for jeweler, this is a gold for jeweler, that means this will be considered as SIT, that is stock in trade. So this is not a capital asset, so there will be no capital gain. Machine used in business, this is capital asset and the period of holding will be up to 3 years for short term capital gain. Then personal music system, this is not a capital asset, then there will be no gain. Mutual funds units, yes, this is capital asset and period of holding will be up to 12 months for STCG. Okay, so मैंने अभी आपसे बोला था लाइक वी विल डिस्कस इन ब्रीफ दैट इज सेक्शन 47, दैट इज अबाउट मेथड्स ऑफ कैलकुलेटिंग कैपिटल गेन. देखिए कैपिटल गेन, फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू सी कि व्हाट विल बी द असेसमेंट ईयर फॉर द कैपिटल गेन. असेसमेंट ईयर क्या होगा कैपिटल गेन के लिए? सर मतलब देखिए कैपिटल गेन अराइज कब होता है, दैट मीन्स एट द टाइम ऑफ ट्रांसफर, यानी कि जिस ईयर ट्रांसफर हुआ उसी साल को वो क्या बोलते हैं प्रीवियस ईयर होगा. जैसे मान लीजिए 2019-20 में
कोई भी कैपिटल एसेट ट्रांसफर हुई, सेल हुई, एक्सटिंग्विश हुई, राइट ट्रांसफर करे, तो उस केस में जो असेसमेंट ईयर क्या होगा फिर उस केस में आपका, दैट इज 2021। ठीक है, यहाँ पर मैंने ट्रांसफर्ड वर्ड लिखा है, पेमेंट डेट नहीं लिखी है। देखिए हो सकता है कि ट्रांसफर कर इस ईयर को, लेकिन पेमेंट आ रही है 2021 में, या फिर 2 साल बाद या 3 साल बाद, फिर भी ट्रांसफर जो प्रीवियस ईयर माना जाएगा वो यही माना जाएगा। ट्रांसफर जिस ईयर में हुआ उसी ईयर को प्रीवियस ईयर मांगने चलेंगे, चाहे पेमेंट 1 साल बाद मिले, 2 साल बाद मिले, 3 साल बाद मिले। ठीक है, सो दैट मीन्स द प्रीवियस ईयर फॉर द कैपिटल विल बी एट द टाइम ऑफ ट्रांसफर, और इन विच ईयर दी कैपिटल एसेट इज ट्रांसफर्ड। ओके, नाउ वी विल टेक सम न्यूमेरस एग्जाम्पल्स टू अंडरस्टैंड मेथड्स ऑफ कैलकुलेशन। नाउ फर्स्ट वी विल सी वट इज सेक्शन 47। सेक्शन 47 टॉक्स अबाउट मेथड्स ऑफ कैलकुलेटिंग कैपिटल गेन देखिए, एज यू हैव ऑलरेडी स्टडीड इन योर चाइल्डहुड इन मैथमेटिक्स, लाइक हाउ टू कैलकुलेट प्रॉफिट। कैसे करते हैं कैलकुलेट? सेल माइनस कॉस्ट इक्वल टू प्रॉफिट, दैट्स इट। यही हम यहाँ पर करेंगे। देखिए मैंने आपको फर्स्ट क्लास में बताया था कि वट इज़ द डिफरेंस बिटवीन द प्रॉफिट एंड द गेन। गेन यहाँ पर हम कुछ बात कर रहे हैं, हम दैट इज़ अ कैजुअल प्रॉफिट, दैट मीन्स जो डेली बेसिस पे अर्न नहीं होता, कभी कभी अर्न होता है। ठीक है, सो यहाँ पर भी हम वही लेके, वही कंसेप्ट लेके चलेंगे, दैट इज सेल माइनस कॉस्ट इक्वल टू गेन। ठीक है, पहले हम बात करेंगे फॉर दी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन कैसे निकलता है? देखिए, सेल्स कंसिडरेशन, सेल्स कंसिडरेशन दैट मीन्स वट एवर द असेसी अमाउंट रिसीव्ड एट द टाइम ऑफ सेल ऑफ कैपिटल एसेट, वो हम यहां लिखेंगे। देन लेस द फॉलोइंग अमाउंट्स, क्या क्या माइनस करेंगे? एक्सपेंसेस, ऑन ट्रांसफर, यानी कि कैपिटल एसेट को ट्रांसफर करने में, सेल करने में जो भी खर्चा आया, लाइक ब्रोकरेज, तो कमीशन पे किया, सो वी विल डिडक्ट फ्रॉम द सेल कंसिडरेशन। देन कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन दैट मीन्स जो आप कैपिटल एसेट बेच रहे हो या ट्रांसफर कर रहे हो, उसको खरीदने में जो आपकी एक्चुअल कॉस्ट आया, जो कॉस्ट थी आपकी, उसको लेस करेंगे। एंड लास्ट वन इज कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट, इसको भी लेस करेंगे। कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट क्या होता है सर? कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट क्या होता है? जैसे मान लीजिए कोई आपने एक हाउस प्रॉपर्टी खरीदी, आपने ग्राउंड फ्लोर खरीदा, लैंड जमीन खरीदी मान लीजिए, ठीक है, आपने उस पर कंस्ट्रक्शन किया, तो मान लीजिए आपने एक जमीन ली और उसके ऊपर घर बना हुआ था, ठीक है, फिर आपने 2 साल बाद, या फिर मान लीजिए आपने 2 साल बाद में, हम शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पढ़ रहे हैं पर, हम मान लीजिए लाइक विद इन 6 मंथ्स आपने जो है इसमें फर्स्ट सेकेंड फ्लोर भी आपने जो कंस्ट्रक्ट किया, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे? दैट मीन्स कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट, यानी कि कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट इन द सेंस विच विल अराइज इन कैपिटल एसेट, दैट मीन्स जो आपकी कैपिटल एसेट को की अमाउंट को बढ़ाए। ठीक है, दैट मीन्स कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट किस नेचर में होना चाहिए आपका? इन कैपिटल नेचर में होना चाहिए, नॉट इन रेवेन्यू। ठीक है, आपने कोई घर घर खरीदा, ठीक है, जिस पर सिर्फ और सिर्फ ग्राउंड फ्लोर बना हुआ था, आपने क्या करा 2 महीने बाद ही उस पर जो फर्स्ट फ्लोर किया आपने बनाया, तो उसको क्या बोलेंगे हम? कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट। ठीक है, सो देखिए सीधा सीधा एग्जाम्पल आए, सेल सेल कंसिडरेशन माइनस कॉस्ट ऑन, माइनस एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर, दैट मीन्स वट एवर यू हैव स्पेंड ऑन सेल ऑफ एसेट वो माइनस करोगे। देन कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, दैट मीन्स वट एवर यू हैव अमाउंट स्पेंड एट द टाइम ऑफ परचेज ऑफ दैट कैपिटल एसेट वो माइनस करोगे। देन कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट, दैट इज वट एवर यू हैव स्पेंड ऑन इम्प्रूवमेंट ऑफ दैट कैपिटल एसेट। ठीक है, सो ये आ जाएगा आपका
कैपिटल एसेट, कैपिटल गेन। अब क्वेश्चन ये रह जाता है कि कौन सी गेन है। अभी हम बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की। सर इज देर एनी डिफरेंस बिटवीन द लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन एंड शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, दैट मीन्स इज देर एनी डिफरेंस इन मेथड्स ऑफ कैलकुलेटिंग। माइनर डिफरेंस, माइनर, देखिए ध्यान से कैसे करेंगे। देखिए अगर हम लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की बात कर रहे हैं तो देखिए क्या होगा, तो डिफरेंस देखिए वहाँ होगा अमाउंट, देखिए ये सेम आएगा, दैट इज सेल्स कंसिडरेशन। जितना भी अमाउंट आपने रिसीव किया उस कैपिटल से एसेट को बेच के, उसमें से फिर हम क्या लेस करेंगे, एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर, तो सही में सेम ही रहेगा। जितना भी बेचने में जो खर्चा आया, ब्रोकरेज कमीशन जो भी है, फिर हम इसमें देखिए यहाँ पर क्या हमने मैनेज करता है, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, बट यहाँ पर क्या रहेगा, इंडेक्सेशन ऑफ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। आई रिपीट, इंडेक्सेशन ऑफ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। देखिए जैसे हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था, हमने एग्जाम्पल लिया था, जैसे देखिए हमने ये एग्जाम्पल लिया था, ये वाला मैंने बताया यहाँ पर आप बेचोगे तो 60 लाख आएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म कैपिटल का तो ये अमाउंट चेंज हो सकता है। कैसे वेरी आया था, जस्ट बिकॉज ऑफ इंडेक्सेशन, क्योंकि यहाँ पर जो अमाउंट जो आपने मान ली 10 साल पहले जो एसेट खरीदी थी, ठीक है, वही सेम एसेट अगर आप आज खरीदे तो उसकी कॉस्ट कुछ और होगी इन विद इन्फ्लेशन, तो उसकी इंडेक्सेशन करोगे। सो इसलिए यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्या करते हैं, बस जो भी आपने अमाउंट जो आपने खर्च किया था उस एसेट को बेचने पर, उस पर हम इंडेक्सेशन ऐड करेंगे। इंडेक्सेशन इन द सेंस इन्फ्लेशन ऐड करेंगे, हर साल कितना कितना इन्फ्लेशन इसमें ऐड हुआ, ठीक है। कुछ नहीं करना आपको इंडक्शन, कुछ नहीं करना आपको, सिर्फ टेबल हमेशा आपको गिवन होगा, क्वेश्चन में भी एग्जाम में भी सब कुछ गिवन होगा, आपको सिर्फ देख के करना है कि इन्फ्लेशन रेट क्या था, या इंडक्शन आपको टेबल गिवन होगी, इंडेक्सेशन का आपको जो है वैल्यू गिवन होगी, बस उस वैल्यू को आपको कंसिडर करना है, दैट्स इट। सो इंडेक्सेशन ऑफ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन वो लेस करेंगे, सेम फॉर इंडेक्सेशन ऑफ कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट वो भी लेस करेंगे। इन दोनों को लेस करने के बाद वापस क्या जाएगा, LTCG, बस यही डिफरेंस है। यहाँ पर क्या है, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, यहाँ क्या है इंडेक्सेशन ऑफ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, यहाँ क्या है कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट, एंड यहाँ क्या है इंडेक्सेशन ऑफ कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट, दैट्स इट, ठीक है। सो दिस इज द मेथड्स ऑफ कैलकुलेटिंग कैपिटल गेन। नाउ लेट्स चेक सम एग्जांपल्स सो दैट आपको जो अच्छे से सब कुछ ब्रीफली डिस्कस हो जाए, आपके माइंड में ये चीज़ बैठ जाए कि कैसे कैलकुलेट करते हैं इन द केस ऑफ शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन एंड देन लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। पहले मैं एग्जांपल दूंगा, स्टार्ट करूंगा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन से, ठीक है। देखिए मान लीजिए आपने कोई एसेट जो परचेज किया हाउस, कब खरीदा वो आपने, 1/11/2017 को खरीदा, ठीक है। कितने पे खरीदा उसको आपने, 3 लाख में, सॉरी ये अमाउंट जल्द छोटा हो गया, 30 लाख का देता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपने कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट किया उस पर पर्टिकुलर एसेट पे, वो कब किया, 1/5/2018, उस पर क्या किया आपने, कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट, ये आपने, ठीक है। कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट वाले आपने क्या किया, फर्स्ट फ्लोर आपने बनाया, इस पे जो खर्चा आया वो कितना आया, मान लीजिए 12 लाख, एंड देन लास्टली यू हैव सोल्ड दिस एसेट ऑन 5 मई 2019 फॉर ₹50 लाख, ठीक है।
तो क्या एग्जांपल है? 1 नवंबर 2017 को एसएससी ने एक घर खरीदा जिस पर उसने खर्च किया ₹30 लाख। देन इन द नेक्स्ट ईयर एट इज 18-19 में उसने कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट किया, ठीक है, जिसकी जो कॉस्ट इम्प्रूवमेंट जिसने खर्च किया दैट इज ₹12 लाख। एंड देन 1920 में उसने जो है सोल्ड किया दिस द सेम कैपिटल एसेट दैट इज ऑफ ₹50 लाख। अब देखिए कैसे करना है यहाँ पे। पहले तो आपको देखिए ऊपर बहुत अच्छे से हेडिंग लिखनी है, कैसे स्टार्ट करना है। देखिए कैलकुलेशन ऑफ कैपिटल गेन ऑफ मिस्टर एक्स फॉर द असेसमेंट ईयर। असेसमेंट ईयर कौन सा आएगा? पहले आपको देखने का प्रीवियस है, दैट मीन्स इन विच प्रीवियस ईयर द कैपिटल एसेट इज ट्रांसफर्ड। सोल्ड कब किया? ऑन 5 जून 2019, ठीक है। तो दैट मीन्स 1920 में ट्रांसफर किया, तो असेसमेंट ईयर क्या होगा? 2021। अब हम देखें वही सेम फॉर्मेट लेके चलना हमें। सेल्स कंसिडरेशन कितने पे देखिए बेचे वो हाउस दैट इज ऑफ ₹50 लाख, ठीक है। देन हम लेस क्या करेंगे यहाँ पर? हम पहले क्या देखिए एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर। एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर देखिए ब्रोकरेज अमाउंट कुछ भी नहीं है, ठीक है। बट देखिए मैं आपको हमेशा बोलूँगा कि आप फॉर्मेट पूरा हमेशा किए रहेंगे। देखिए फॉर्मेट कंप्लीट करने का जो मेन मकसद होता है कि आपसे कभी भी कोई मिस्टेक ना हो, ठीक है। फिर हम क्या मैच करेंगे? देखिए हम क्या कर रहे हैं, अब आपको देखना पड़ेगा कि इसमें पीरियड ऑफ होल्डिंग कितना है। देखिए पहले तो आपको देखना है कि ये एसेट कौन सी है, दैट इज कैपिटल एसेट है, क्या नेचर इसका, लैंड या हाउस, ठीक है। उसका पीरियड ऑफ होल्डिंग कितना है, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के लिए कितना होता है, अभी हमने ऊपर पढ़ा था, दैट इज अप टू 2 ईयर्स। सो देखिए घर का खरीदा, यहाँ पर आप क्या कीजिए, पहले लेस कीजिए यहाँ पर आप कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और साथ में इसका जो है आप पीरियड ऑफ होल्डिंग लिखिए। देखिए कब घर खरीदा? 1 नवंबर 2017 से कब तक हमने हमने बेचा कब? देखिए 5 जून 2019। देखिए 5 जून 2000 आपने घर खरीद हमने आपने घर बेच दिया, यानी कि उस डेट को जो प्रॉपर्टी अब किसी और के हाथ में चली गई। सो आपके पास जो प्रॉपर्टी थी वो से एक दिन पहले तक थी। सो आपका जो पीरियड ऑफ होल्डिंग यानी कि कब तक था वो? 4 जून 2019। देखिए ये जो डेट लिखी है ना मैंने, ये वाली, ये हो सकता है बुक में आपको 5 जून ही हो, बट टेक्निकल देखा जाए तो देखो आपको जब वो प्रॉपर्टी जैसी आप कोई भी कैपिटल से बेचते हो, जिस दिन आपने वो बेची या ट्रांसफ़र करी, उसकी होल्डिंग जब वो नेक्स्ट पर्सन में वो ट्रांसफ़र हो जाती है, ठीक है। तो उस डे को आप काउंट नहीं कर सकते हैं। तो पीरियड ऑफ होल्डिंग कब तक होगा? ओनली अप टू द डेट ऑफ सॉरी कब तक होगा? प्रीवियस डेट ऑफ सेल, ठीक है। सो देखिए 2 ईयर्स कंप्लीट नहीं हुए, ठीक है, यानी कि 2 साल से ऊपर नहीं हुआ, तो क्या लगेगा आपका? शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। शॉर्ट टर्म गेन मिलने में आता है सिर्फ आपको क्या देखना, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन यानी कि आपने जिस दिन में खरीदा सिर्फ वही आपको माइनस करना होता है, ठीक है। सो कितना अमाउंट आपका माइनस होगा? दैट इज ऑफ ₹12 लाख, वो माइनस करेंगे। देन कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट कितना हुआ था? सॉरी सॉरी यहाँ पर आएगा 30 लाख, सॉरी 30 लाख माइनस करेंगे। कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट हुआ था 12 लाख। याद रखना स्टूडेंट्स, कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट हमेशा आपको कैपिटल नेचर के लिए नहीं है, ठीक है। तो वही आएगा, दैट्स इट। बस अब बाकी जो अमाउंट बचा आपको आएगा आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, दैट इज ऑफ ₹8 लाख। ईजी था। देखिए अब मान लीजिए मैं सेम ये एग्जांपल लूँ और मैं एक छोटा सा इसमें एडिशन कर दूँ, लाइक देर इज़ अ ब्रोकरेज ऑफ 1% ऑन सेल बाय प्रॉपर्टी डीलर।
अच्छा देखिए, मैंने आपको पहले ही बताया था, देखिए जो एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर होता है कमीशन ब्रोकरेज, अगर आपको अमाउंट गिवन है तो आप डेट अमाउंट लिखो, परसेंटेज आपको देखना है कि परसेंटेज किस पे है, परसेंटेज सेल पे है, परचेज पे है, किस पे है। अगर देखिए क्वेश्चन पेपर आपको सिर्फ लिख रहा है परसेंटेज ब्रोकरेज ऑफ 1%, सिर्फ इतना लिखा है, तो आप हमेशा क्या करोगे, ब्रोकरेज किस पे लोगे, सेल कंसिडरेशन में। देखिए इन प्रैक्टिकल लाइफ अगर आप देखो तो यही होता है, मान लीजिए अगर आप कोई घर बेच रहे हो, ठीक है, तो अगर आपने प्रॉपर्टी डीलर के पास गए किसी, ठीक है, कोई मिडिल मैन है उसके थ्रू आप बेच रहे हो, ठीक है, जो इंटरमीडियर आपसे कमीशन लेगा, सो कमीशन किस बेसिस पे लेगा, जितने अपने पे आपने प्रॉपर्टी बेची है उसी पे तो कमीशन लेगा, ठीक है। सो इन प्रैक्टिकल लाइफ अगर देखा जाए तो सेल कंसिडरेशन पे ब्रोकरेज अमाउंट होता है, ठीक है। अगर परसेंटेज गिवन है, चाहे वो कोई भी हो, 1%, 2%, 3%, सो अगर कुछ नहीं लिखा सो ऑलवेज टेक परसेंट ब्रोकरेज परसेंट ऑन सेल। अगर गिवन है कि परचेज पे है तो परचेज पे करना ही पड़ेगा, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी फिर तो, ठीक है। एंड अगर अमाउंट गिवन है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, तब भी अमाउंट लेंगे, ठीक है। सो एक्सपेंस और ट्रांसफर में ये चीज़ नोट करना हमेशा कि वेन एवर द क्वेश्चन इज साइलेंट अबाउट द परसेंट ऑफ ब्रोकरेज, दैट मीन्स ऑन वट अमाउंट द परसेंट ऑफ विल बी कंसिडर्ड, सो ऑलवेज टेक ऑन सेल कंसिडरेशन। सो देखिए मैं आपको जैसे एग्जाम्पल में मैं लिख दूँ, लाइक ऑन अबाउट एग्जाम्पल, देयर इज ब्रोकरेज ऑफ 1% ऑफ, सॉरी, 1% ऑन सेल बाय प्रॉपर्टी डीलर, ठीक है। सो देखिए कैसे सॉल्व करेंगे उसका, सेम वही के लेके चलना, देखिए सेल्स कंसिडरेशन चेंज तो होगा ही नहीं, अमाउंट तो वही रहेगा सब कुछ, कितने पे वो आपने प्रॉपर्टी बेची थी, 50 लाख पे, लेस क्या करोगे, देखिए एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर कितना होगा, 1%, 1%, ठीक है। अब 1% यहाँ पर किसका लेके चलोगे, देखिए यहाँ पर आप 1% ऑफ कुछ गिवन नहीं है, 1% ऑन सेल लिखा होगा वैसे ही, तो दैट इज 50,000 आ जाएगा आपको। देन कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन सेम होगा, 30 लाख। देन कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट सेम होगा, दैट इज ऑफ ₹12 लाख। नाउ दी आंसर विल बी 7,50,000 एज शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, ठीक है। तो ये था आपका एक छोटा सा एग्जांपल फॉर दी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। नाउ लेट्स टेक सम मोर एग्जांपल्स। मान लीजिए कोई मिस्टर एक्स हैं, उन्होंने एक घर खरीदा ऑन 15 मई 2017, ठीक है, हाउस प्रॉपर्टी खरीदी उन्होंने, ये परचेज डेट है अभी। देन उन्होंने कंस्ट्रक्ट किया फर्स्ट फ्लोर, अच्छा मैं अमाउंट बता दूँ उसका, कितने पे खरीदा, 25 लाख में। देन ऑन 18 मई 2018 को कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट किया ऑफ ₹12 लाख। देन ही ऑल्सो स्पेंट ऑन वाइट वॉश ऑन 15 दिसंबर 2018। यहाँ पर जो कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट है वो किस चीज़ में की थी, कंस्ट्रक्टेड फर्स्ट फ्लोर, ये वाइट वॉश के लिए गए तो कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट,
कितना खर्च किया? और रुपीज 150,000। एंड लास्टली मिस्टर एक्स स्पेंड स्पेंट 1% ब्रोकरेज सेल ब्रोकरेज ऑन सेल सोल्ड कितने भी किया देखिए ऑफ रुपीज 53 लाख। अच्छा कौन से डेट को? सेकेंड ऑफ मई 2019 को उसने वो प्रॉपर्टी बेची दी। तो देखिए टाइमलाइन बहुत अच्छे से देखना है आपको। पहले तो आपको देखना है देखिए कौन से टाइप की प्रॉपर्टी आपकी हाउस प्रॉपर्टी है। सो उस केस में पीरियड ऑफ होल्डिंग कितना होता है आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में, दैट इज अप टू 2 ईयर्स। सो देखिए इसने प्रॉपर्टी कब कब खरीदी थी उसने देखिए ऑन 15 जून 2017 को उसने खरीदी थी, ठीक है। उसने कब बेच दी है? 2 मई 2019, यानी कि 2 ईयर्स कंप्लीट भी नहीं हुए। तो इसमें कौन सा गेन आपका अराइज होगा? दैट इज शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, ठीक है। अब यहाँ पर मैं लिख दूँ तो नोट भी यहाँ पर स्पेंट 1% ब्रोकरेज से फी लिखा है। तो आप क्या कंसिडर करोगे, किस पे करोगे? एज ऑलवेज सेल पे। तो देखिए कैसे करना है आपको। पहले आपको लिखना है कंप्यूटेशन ऑफ कैपिटल गेन ऑफ मिस्टर एक्स फॉर द असेसमेंट ईयर 2020-21, ठीक है। तो देखिए क्या लिखेंगे, पहले आप सेल्स कंसिडरेशन कितने पे आपने वो प्रॉपर्टी बेची, दैट इज ऑफ रुपीज 53 लाख। देन लेस हम क्या करेंगे, एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर 1% ऑन सेल दैट इज ऑफ रुपीज 53,000। देन कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितने पे खरीदा आपने, दैट इज ऑफ रुपीज 25 लाख। देन कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट कौन से वैल्यू कंसिडर करोगे, 12 लाख और 1,50,000, या दोनों कंसिडर करोगे? ओनली फॉर दी कंस्ट्रक्शन ऑफ फर्स्ट फ्लोर, वाइट वॉश जो है वो कैपिटल कैपिटल आपका एक्सपेंस नहीं है, ठीक है। सो इसको कंसिडर नहीं करोगे, जो कैपिटल एसेट जो आपका खर्चा हुआ वही कंसिडर करोगे, दैट इज ऑफ रुपीज 12। ओके दिस विल बी शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन ऑफ रुपीज 15,47,000। Now let's take some more examples. Mr. B purchased gold on 1st of November 2018 for rupees 90,000. He sold this gold on 1st July 2019 for rupees 1,95,000 and paid rupees 3,000 on brokerage compute his capital gain. देखिए सीधे सीधे क्वेश्चन है, बहुत इजी है। पहले तो आप देखने क्या थे ना, कौन सी कैपिटल एसेट आपकी है? गोल्ड, ठीक है। गोल्ड पे पीरियड होल्डिंग क्या होता है आपका? शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन कितना होता है, कितना होता है? अप टू 3 ईयर्स 3,000 से ऊपर होता ही एल टी सी जी आ जाएगा आपका,
देखिए यहाँ पर आपका पीरियड ऑफ होल्डिंग देखिए कितना है, पीरियड ऑफ होल्डिंग देखिए कितना है, फ्रॉम 1 नवंबर 2018 टिल 30 जून 2019, सो इट्स लेस देन 3 ईयर्स। सो आपका कौन सा गिनर राइज होगा, दैट इज STCG, ठीक है। और STCG में आपको पता है सीधे सीधे लिखते हैं सेल कंसीडरेशन माइनस एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर माइनस कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन माइनस कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट। सो देखिए बहुत ईजी है, सेल्स कंसीडरेशन देखिए कितने में बेचा था, 1,95,000 लेस क्या करेंगे हम एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर फिर क्या माइनस करेंगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन एंड देन कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट। अमाउंट देखिए कितने कितना था, एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर देखिए कितना गया था 3,000, एक्सपेंस ऑन कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन दैट इज ऑफ रुपीज 90,000 एंड कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट, इम्प्रूवमेंट तो कुछ था ही नहीं, सो बस नाउ वी विल गेट द फाइनेंशियल दैट इज 1,00,000। दैट इज शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। आई होप आपको भी अच्छे समझ आया होगा कि शॉर्ट टर्म गेन कैपिटल गेन कैसे करते हैं, ठीक है। नाउ लेट्स कम टू लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। पहले एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, मिसेस ए परचेज्ड लैंड ऑन 1 जुलाई 2002 ऑफ रुपीज 15,00,000 एंड सोल्ड ऑन 1 नवंबर 2019 ऑफ रुपीज 40,00,000, ठीक है। देखिए सेम वही एग्जांपल लेंगे सॉल्यूशन में, पहले क्या लिखेंगे हम सेल्स कंसिडरेशन कितने में वो प्रॉपर्टी बेची ऑफ रुपीज 40,00,000, ठीक है। अब आपको देखो पहले आपको दो चीजें देखनी है, फर्स्ट यू जस्ट नीड टू नो व्हाट इज द नेचर ऑफ कैपिटल एसेट, क्या है लैंड, लैंड पे आप देखिए पीरियड ऑफ होल्डिंग कितना होता है शॉर्ट ऑफ कैपिटल गेन का अप टू 3 ईयर्स, मोर देन 3 ईयर्स क्या होता है आपका, सॉरी सॉरी अप टू 2 ईयर्स का होता है आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, मोर देन 2 ईयर्स आपका क्या होता है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। सो देखिए पहले आपको देखना है पीरियड ऑफ होल्डिंग देखिए यहाँ पर कितना है, पीरियड ऑफ होल्डिंग देखिए फ्रॉम 1 जुलाई 2002 टिल 31 अक्टूबर 2019, ठीक है। सो देखिए ये तो 2 साल से ज़्यादा है, दैट मीन्स इट इज विल बी कंसिडर्ड एज शॉर्ट लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट, ठीक है। सो इस पर देखिए क्या क्या माइनस करते हैं, लेस एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर देन इंडेक्सेशन ऑफ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन एंड इंडेक्सेशन ऑफ कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट, ठीक है। एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर आपको कुछ गिवन ही नहीं है, कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट भी गिवन नहीं है, बस आपको क्या गिवन है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, ठीक है। यहाँ देखिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन अमाउंट कितना है, दैट इज ऑफ रुपीज 15,00,000, ठीक है।
अब आप देखिए, अगर आप कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट अगर आप सोल्ड कर रहे हो, जब आपने उसको 2002 में खरीदा था तब उसकी वैल्यू कितनी थी? 15 लाख। क्या उसकी वही वैल्यू आज वही होगी जब आप खरीदेंगे ऐसे सेम घर? जी नहीं। तो उसकी वैल्यू तो विद इन्फ्लेशन से कुछ होना चाहिए। ठीक है, तो उसके लिए देखिए, गवर्नमेंट ने इनकम टैक्स में एक रूल बना हुआ है दैट एज पर द इनकम टैक्स देर इज ऑलवेज इंडेक्सेशन गिवन टू यू। देखिए जरा एग्जाम्पल, यहाँ पर ये है आपकी इंडेक्सेशन टेबल। ठीक है, स्टार्ट फ्रॉम द 2001, दैट इज ये आपको 2001 क्या, दैट मीन्स फ्रॉम 1 अप्रैल 2001। ठीक है, कितना है? सो उसके बाद नेक्स्ट ईयर कितना हो गया? 100, 105, देन नेक्स्ट ईयर 109, देन 113, देन 117। ठीक है, अब देखिए आप 2001 में कितना था 100, और 2019-20 में कितना है? 289। देखिए इसका मतलब क्या है, मान लीजिए उस टाइम पे जो भी आप कोई भी एसेट खरीदते थे तो उस पर आप 100 रुपये खर्च करते थे, लेकिन वही एसेट अगर आप खरीदने जाओगे तो उसकी वैल्यू कितनी होगी? 289। ठीक है, ये तो ये वैल्यू कैसा है, गवर्नमेंट ने एक नोटिफाइड रूल्स के अकॉर्डिंग जो है इन्फ्लेशन रेट उन्होंने बताया कि हर साल इतना इन्फ्लेशन रेट होता है, इन्फ्लेशन देखिए चेंज होता रहता है, तो उसके अकॉर्डिंग उसकी वैल्यू भी चेंज होती रहती है। ठीक है, सो इसको बोलते हैं इंडेक्सेशन। ये हमेशा आपको एग्जाम में गिवन होगी, ये इसके आपको कोई लर्न नहीं करना है। ठीक है, सो देखिए हमारा जो एग्जाम्पल है, आप ध्यान से देखिए, कब खरीदा था ये? इन द ईयर 2002-03। देखिए ना कब खरीदा, 1 जुलाई 2002, तो फाइनेंशियल ईयर कौन सा हुआ? 2002-03। तो उस डेट पे देखिए आपका आपका जो इन्फ्लेशन रेट था, कॉस्ट ऑफ क्या, कौन सा रेट लगेगा? दैट इज 105। दैट इज 105 कब बेचा इसको? 2019-20 में, तो उसका कॉस्ट ऑफ इंडेक्सेशन कितना है? दैट इज 289। ठीक है, सो देखिए उसको कैसे कैलकुलेट करना है, बहुत ईजी है, बस आपको क्या किस बात पे नो आपको ध्यान ध्यान देखना है वो आप देख लीजिए। देखिए कैसे आपको इसकी वैल्यू क्या डिफाइन करनी है। पहले आप अमाउंट को कि कितने पे आपने उस प्रॉपर्टी को खरीदा था, ठीक है, मल्टीप्लाई उस ईयर के कॉस्ट ऑफ इंडेक्सेशन से मिलेगा जिस ईयर में आपने बेचा है। कौन से ईयर में आपने बेचा? 1920 में। 1920 फाइनेंशियल ईयर में कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन कितना है? 289। वो आप यहाँ पर लिख दो, डिवाइड उससे करो जिस ईयर आपने ये प्रॉपर्टी या ये कैपिटल से आपने परचेस की थी। कब, कौन से ईयर में, कौन से फाइनेंशियल में आपने परचेस की थी? 2002-03 में। उस टाइम पे उसका कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन देखिए रेट क्या था? 105। उसको डिवाइड करेंगे हम 100, दैट्स इट। अब उसको कैलकुलेट करेंगे, द अमाउंट वी गेट दैट इज 41,28,571। ये मानी जाएगी 15 लाख नहीं होगी, जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितना अमाउंट होगा? 41,28,571। ठीक है, सो यहाँ पर क्या हो गया, आपके लॉस हो गया। यहाँ पर देखिए 41,28,571। ठीक है, लॉस दीजिए कितने का हो गया? 1,28,571। ये लॉस हो गया, कौन सा लॉस हुआ ये? लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस, लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस। ऐसा जरूरी नहीं कि हमेशा लॉस आएगा, गेन भी आता है, गेन और लॉस दोनों ही आ सकते हैं, तो दोनों ही कंसिडर करना है। ठीक है, सो आपको बस फोकस किस पे करना है, आपको कि हाउ टू कैलकुलेट इंडेक्सेशन ऑन कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन एज वेल एज ऑन कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट, दोनों में होता है इंडेक्सेशन जो है, दोनों में होता है, एक्विजिशन पे भी एंड इंप्रूवमेंट पे भी। नाउ लेट्स टेक सम मोर एग्जांपल्स ताकि आपको क्लैरिटी हो जाए। मिसेस एक्स परचेज गोल्ड ऑफ रुपीज 1 लाख
of rupees 1 lakh on 2nd July 2002 and sold on 13 August 2019 of rupees 5 lakh। ठीक है, अब आपको मान लीजिए एग्जाम में देखिए कैसे गिवन होगा, आपको कॉस्ट ऑफ इंडेक्सेशन गिवन होगा। कैसे गिवन होगा देखिए, 2002 का गिवन होगा बाय 10, 2019 का गिवन होगा 289, सॉरी 2002 का देखिए कितना है 105 एंड 2019 का 289। ठीक है, सेम कैलकुलेशन करने देखिए कैसे करनी है। सेल्स कंसिडरेशन, कितना है ऑफ रुपीज 5 लाख, देन लेस इंडेक्सेशन ऑफ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, कितने पे खरीदा था ऑफ रुपीज 1 लाख, मल्टीप्लाइड बाय कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन इन विच कैपिटल एसेट सोल्ड, दैट इज 289, एंड डिवाइडेड बाय कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन इन विच दैट कैपिटल एसेट परचेज, दैट इज 105। बस कैलकुलेशन करेंगे हम उसकी, हम द अमाउंट कम्स टू 2,75,238। तो आपको यहाँ पर भी क्या है गेन अराइज हुआ, दैट इज 2,24,762, दैट इज लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। ठीक है, अभी मैं सिर्फ एक छोटा एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ना तो यहाँ पर मैं ब्रोकरेज ले रहा हूँ ना मैं इम्प्रूवमेंट ले रहा हूँ, धीरे धीरे देखिए लेवल आपको बढ़ाना है। ठीक है, आई होप आप यहाँ तक आपको अच्छे समझ आया होगा। नाउ मूविंग टू नेक्स्ट एग्जाम्पल, House purchased of rupees 20 lakh on 11/9/2004. Then मान लीजिए किसने खरीदा कि कोई मिस्टर वाई है, देन ही मेड फॉलोइंग इम्प्रूवमेंट्स, मेड फॉलोइंग इंप्रूवमेंट्स, क्या क्या इंप्रूवमेंट किया, ऑन 15 नवंबर 2006 को कितना खर्च किया 4 लाख, देन 19th of February 2018 स्पेंट ऑन कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट अमाउंटिंग रुपीज 7 लाख, then he finally sold this house on 10th of April 2019 of rupees 79 lakh and paid 2.5% on brokerage। तो ये आपको क्वेश्चन देखिए, टाइमलाइन बहुत अच्छे से देखना है आपको। पहला आपको देखना है पीरियड ऑफ होल्डिंग, कैपिटल एसेट का नेचर एंड पीरियड ऑफ होल्डिंग। कैपिटल एसेट का नेचर क्या है, हाउस, तो उसका देखिए शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन कब कैश एसेट का होती है अगर इसकी पीरियड ऑफ होल्डिंग लेस देन सॉरी अप टू 2 ईयर्स तक है। 2004 में खरीदी कब बेची 2019 में, तो क्या कौन सी कैपिटल एसेट है आपकी, लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट। ठीक है, so now let's start with the solution। sales consideration, देखिए आप वीडियो को पॉज करके पूरा क्वेश्चन नोट कर लेना। ठीक है,
सेल्स कंसिडरेशन 79 लाख, देन लेस फॉलोइंग एक्सपेंसेस, कौन कौन जाएंगे, एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर, कितना खर्च किया था, देखिए ब्रोकरेज अमाउंट है 2.5% ऑफ 79 लाख, विच कम्स टू अमाउंट रुपीज 1,97,500। ये लेस करेंगे, देन इंडेक्सेशन ऑफ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, देखिए कितने पे खरीदा था, 2004-05 में खरीदा था ऑफ रुपीज 20 लाख, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ताकि आपको याद रहे कि एसेट कब खरीदी थी, 2004-05 में, ताकि हमें पता रहे कि हम कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन कौन से ईयर का लेना है, कंसिडर करना है। तो देखिए मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, जिस ईयर में हमने इसको खरीदा था, देखिए आप ना दो ईयर को तो आप याद कर लो कि जिस ईयर आप बेच रहे हो, देखो आपका जो एग्ज़ाम आएगा मोस्टली आपका जो प्रीवियस ईयर होगा वो कौन सा होगा, 1920 होगा, सो 1920 ईयर में तो आप याद कर लो कि वो 289 ही गया, ठीक है, और आप स्टार्ट कहाँ से हुआ, 2001 एंड 2, उसका इन्फ्लेशन कितना था 100, सो ये दो ईयर का तो याद कर लो, बाकी जो आपको टेबल गिवन होगी वो तो आप उसके अकॉर्डिंग करेंगे, ठीक है। अब देखिए 4-5 में इसका कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन देखिए कितना था, 4-5 में दैट इज 13,113, ठीक है, सो डिवाइड कैसे करेंगे, 113 से, नाउ दिस अमाउंट कम्स टू रुपीज 5,11,5,5,044, देन वी ऑल्सो माइनस कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट, देखिए कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट दो बार हुई है तो हम दोनों ही कंसिडर करेंगे, ये मान लीजिए आप मांगे चलिए कैपिटल नेचर में ही है, ठीक है, सो 2006 में हुआ, डेट मीन फाइनेंशियल ईयर कौन सा हुआ 6-7 एंड फाइनेंशियल ईयर 17-18, सो देखिए कितना पहले कितना खर्च हुआ था ऑफ रुपीज 4 लाख, इस एसेट को बेचा कब 2019-20 में, कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट देखिए कब हुआ था 2006-07, तो उसका अब आपको कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन देखना है 6-7 का, दैट इज 122, बस इसको हम कैलकुलेट कर लेंगे, विच कम्स टू अमाउंट इन रुपीज 9,47,541, 9,47,541, now there is another improvement, that is cost of indexation of cost of improvement, कब हुआ वो 17-18 में, तो देखिए कितना खर्च किया था 7 लाख, इस ईयर को बेचा 17-18 में, कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन कितना है देखिए 272, डिवाइड इससे करेंगे हम, कितना अमाउंट आएगा फिर डिवाइड करेंगे 7,43,750, बस सबको माइनस कर देंगे, देन यू विल गेट द फाइनल आंसर एस एल टी सी, दैट इज अमाउंटिंग रुपीज 8,96,165। सो दिस इज द वे टू कैलकुलेट कैपिटल एसेट, सॉरी मैं इसे लिखना भूल गया यहाँ पर, जैसे कि मैं आपको पहले बताया था, पहले आपको हमेशा लिखना है कंप्यूटेशन ऑफ कैपिटल गेन ऑफ मिस्टर वाई
for the assessment year 2020-21, ये आपको हमेशा लिखना है, ठीक है। नाउ लेट्स टेक सम मोर एग्जांपल्स। मिस्टर एक्स परचेज्ड अ हाउस ऑन 5th of November 1998 फॉर रुपीज 15 लाख। ही सोल्ड दिस हाउस ऑन 10th of December 2019 फॉर रुपीज 55 लाख। एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर ऑफ रुपीज 40,000 कंप्यूट इज कैपिटल गेन। ठीक है, सॉल्व करेंगे। पहले पर हेडिंग लिखेंगे कंप्यूटेशन ऑफ कैपिटल गेन ऑफ मिस्टर एक्स फॉर दी असेसमेंट ईयर। कौन सा होगा, कौन से ईयर में ट्रांसफर किया, 1920 में। सो असेसमेंट ईयर वुड बी 2021। पहले का लिखेंगे, देखिए सेल्स कंसिडरेशन अमाउंटिंग रुपीज 55 लाख। देन लेस एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर अमाउंटिंग रुपीज 40,000 एंड देन इम्प्रूवमेंट ऑफ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। देखिए ध्यान से, कितने पे इसको खरीदा था, 15 लाख, ठीक है। मल्टीप्लाई कैसे करेंगे इसको, जिस ईयर में आपने इसको बेचा, दैट इज 1920 में, उस ईयर का आपका कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन कितना है 289, डिवाइड कैसे करेंगे हम जिस ईयर में परचेज किया। अब सर ध्यान से देखिए ग्लास, ये डेट कौन सी की मैंने आपको 1998 की। अभी मैंने आपको टेबल दिखाई थी, देखिए कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन की, वो कौन से ईयर से स्टार्ट है, 2001-2 से। नाउ देयर इज अ क्वेश्चन विल अराइज, हाउ वी विल टेक कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन फॉर द ईयर ऑफ 1998 बिकॉज गिवन इन ईयर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, आप ध्यान से देखिए, सरकार क्या बोलती है, देखिए गवर्नमेंट आपको क्या बोलती है, आपको 1998 का आपने घर खरीदा, ठीक है। इन्फ्लेशन आपको कौन सी ईयर से गिवन है, 2001 से, यानी कि 1 अप्रैल 2001 से गिवन। आपको आपने बेचा करो 2019 में, इसका आपको 100 गिवन है, इसका आपको 289 गिवन है, और इसका आपको गिवन ही नहीं है, ठीक है। सो एज पर इनकम टैक्स लॉ क्या कहता है, कि इनकम टैक्स ये कहता है कि अगर आपको इस ईयर से पहले जो भी इन्फ्लेशन गिवन रेट गिवन नहीं है, सो ऑब्वियसली आप कैसे कैलकुलेट करोगे, वो गिवन ही नहीं है। तो इसमें से पब्लिक गेम खेल जाएगी कि गिवन नहीं है तो हमारा कोई कैपिटल गेन अराइज ही नहीं होगा, ऐसा तो हो नहीं सकता। कैपिटल गेन अराइज नहीं हो, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है, आपने इतने सालों तक आपने उस कैपिटल एसेट को होल्ड कर रखा, तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन ऑब्वियसली अराइज होगा ही होगा, चाहे वो गेन हो या लॉस हो, जो भी लेकिन अराइज जरूर होगा, ठीक है। सो इस केस में देखिए इनकम टैक्स उन्होंने कैसे फॉर्मूला बना हुआ है, कुछ हार्ड एंड फास्ट कुछ नहीं है। इनकम टैक्स वो कहता है अगर गिवन नहीं है तो आप ऑलवेज कंसिडर करो दिस वैल्यू 2001 की। जैसे ध्यान से देखिए, आपको इन्फ्लेशन कौन से ईयर का लेना है, इस ईयर का लेके चलना है, ठीक है। अब क्वेश्चन ये आ रहा था कि आप कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या लोगे, आपने इन्फ्लेशन ले लिया,
लेकिन कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या क्या होगा? आपने देखिए किस ईयर में आपने कितने में खरीदी, आपने ये 15 लाख में खरीदा था, ठीक है? तो इस ईयर में रेट तो कुछ होगा, तो सरकार आपको कहती है इस ईयर का आपको क्या देती है, फेयर मार्केट वैल्यू होती है, ठीक है? तो इसके लिए आपको फेयर मार्केट वैल्यू गिवन होगी। मान लीजिए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन आपको गिवन है ₹17 लाख, तो आपको करना है विच एवरेज हायर विल बी कंसिडर्ड एज कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। आप ज़रा लॉजिक ध्यान से देखिए, आपको एक हाउस प्रॉपर्टी आपने खरीदा था 1998 में, कितने में खरीदा था, 15 लाख में आपने खरीदा था। अब आप उसको बेच रहे हो 2019 में, सरकार आपको बोल रही है कि या तो आप 15 लाख कंसिडर करो, या तो जो आपको फेयर मार्केट वैल्यू गिवन है वो 17 लाख लो, तो विच एवरेज हायर। हायर आपको सरकार ने बोला नहीं है, लेकिन ये SSC के ऊपर छोड़ दिया कि आप अपने बेनिफिट को भी ले सकते हो। अब आप खुद सोचिए कि आप 15 लाख कंसिडर करोगे 17 लाख, देखिए 17 लाख लोगे तो आपका गेन कम आएगा, तो ऑब्वियसली आप 17 लाख ही लोगे, 15 लाख नहीं लोगे, ठीक है? अच्छा एक बात और, इस ही इन पीरियड में, अगर इस पीरियड में दैट मीन्स 19 इस ईयर में, जो मैं लाइन मारा हुई है ब्लू लाइन, अगर इस पीरियड में कोई भी अगर कोर्स ऑफ इम्प्रूवमेंट होता है तो कोर्स ऑफ इम्प्रूवमेंट कंसिडर नहीं करेंगे। सर क्यों नहीं करेंगे, ध्यान से देखिए। मान लीजिए आपने इस पीरियड में ड्यूरिंग दिस ईयर आपने मान लीजिए फर्स्ट फ्लोर आपने कंसल्ट किया, सेकंड फ्लोर कंसल्ट किया, तो कंसिडर नहीं करेंगे। सर क्यों नहीं करेंगे, अभी तो सर आपने बोला था कि कोर्स ऑफ इम्प्रूवमेंट अगर कोई कैपिटल नहीं चाहिए हो तो उसको हमेशा मैं कंसिडर करना है। जी हाँ हमेशा करना है, बट दिस इज एन एक्सेप्शन केस। जरा ध्यान से देखिए, सरकार ने आपको एक फेयर मार्केट वैल्यू दे दी, क्या ये फेयर मार्केट वैल्यू है? आपने मान लीजिए एक ज़मीन खरीदी, आपने उस पर ग्राउंड फ्लोर बना दिया, ठीक है? आपने क्या करा, 2 साल बाद आपने इस पे फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर बना दिया, तो सरकार जो आपको ये 17 लाख जो वैल्यू बता रही है वो तो पूरी इस पूरी वैल्यू की बता रही है ना, 17 लाख तो, ठीक है? सो ये और इसमें चाहे आप कोर्स इम्प्रूवमेंट करो ना करो वो ऑलरेडी इंक्लूडेड है, ठीक है? सो इस केस में आपका कोर्स इम्प्रूवमेंट कभी भी इंक्लूड नहीं होगा। दैट मीन्स 2001 से पहले अगर किसी भी कैपिटल एसेट में कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट हुआ तो उसको हमेशा हमें वैल्यू कंसिडर करना है नेल, ओके? सो यहाँ पर देखिए मैं क्वेश्चन में लिख देता हूँ अब, कि मान लीजिए आपको फेयर मार्केट वैल्यू गिवन है 2001 की, दैट इज ऑफ ₹17 लाख, ठीक है? सो आप देखिए कौन सी वैल्यू लोगे अब, 17 लाख। कितना आएगा डिवाइड बाय 100, क्योंकि 1980 की गिवन नहीं है, तब 100 लेके चलोगे, ठीक है? बस अब कैलकुलेट करोगे, दैट इज 49,30,000। नाउ अमाउंटिंग रुपीज 5,87,000 वुड बी LTCG, ठीक है? देखिए यहाँ पर आपको दो बात का बहुत ध्यान रखना है जो मैंने आपको समझाया। पहला, कोर्स ऑफ इम्प्रूवमेंट बिफोर 2001 आपको कंसिडर नहीं करना, ऑलवेज टेक नेल वैल्यू। सेकेंड वन, ऑलवेज टेक हायर वैल्यू, ठीक है, फेयर मार्केट वैल्यू फॉर द ईयर 2001 और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन ऑफ दैट कैपिटल एसेट विच एवर हायर विल बी कंसिडर्ड एज कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, ओके? एंड आपको कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन कौन से ईयर के लेना है, 2001 का, दैट इज 100, बेस आपको 100 लेके चलना है। बस सरकार आपको ये बोल रही है कि आपको बेस जो है वो 2001 तक आपको लेके आना है। तो कैसे लेके आओगे, पहला तो आपको 100 से डिवाइड करना है, बेस बन जाएगा आपका। बस आपको देखना है कि वैल्यू कौन सी करना है, वो SSC के ऊपर छोड़ दिया कि SSC अपने बेनिफिट के अकॉर्डिंग कोई सी वैल्यू कंसिडर कर सकता है। अब अगर SSC के ऊपर छोड़ेंगे तो ऑब्वियसली ही विल टेक दी हायर वैल्यू, ओके? सो दिस इज दी कंसेप्ट अबाउट LTCG। नाउ नेक्स्ट टेक वन मोर एग्जाम्पल, मिस जी सोल्ड हाउस ऑन 1 जुलाई 2019 ऑफ रुपीज 98 लाख, एंड शी परचेज द सेम हाउस ऑन 5 नवंबर 1992 ऑफ रुपीज 7 लाख।
Now, she made some improvements. On 10th of November 1998, 8 lakh. Then 15th of September 2004, amounting rupees 5 lakh. Then 1st July 2018 of rupees 11 lakh. ठीक है, ये गिवन आपको. देन यू हैव ऑल्सो गिवन फेयर मार्केट वैल्यू ऑफ रुपीज 10 लाख. कौन सी डेट की गिवन आपको? 1st अप्रैल 2001. नाउ वी डू कंप्यूट कैपिटल गेन ऑफ मिस जी. ठीक है, नाउ फर्स्ट विल राइट कंप्यूट कैपिटल गेन ऑफ मिस जी फॉर द असेसमेंट ईयर 2020-21. सो फर्स्ट वी विल राइट सेल्स कंसिडरेशन हाउ मच 98 lakh. नाउ फर्स्ट वी विल डिडक्ट एक्सपेंस ऑन ट्रांसफर. दिस क्वेश्चन नथिंग इज गिवन, सो वी विल टेक नील वैल्यू. देन इन इम्प्रूवमेंट ऑफ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन. देखिए कितने को खरीदा था. देखिए खरीदा था 7 लाख पे. कब? 1982 को. फेयर मार्केट वैल्यू की बनना है 2000 में, दैट इज रुपीज 10 लाख. सो वी विल टेक विच एवर इज हायर, दैट इज रुपीज 10 लाख. कब बेचा इसको? 1920 में. कब खरीदा इसको? 1992 में. बट वी विल टेक कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन फॉर द ईयर 2001, दैट इज 100. Now this comes to amounting rupees 28,90,000. Now we will deduct cost of improvement also. देखिए cost of improvement कब हुआ? 1998, 2004, 2018. And as I told you earlier, just before this example, that we will not consider any cost of improvement before the year 2001. ठीक है, सो इसको तो हमें कंसिडर करना ही नहीं है. ठीक है, सो अब हम दो को करेंगे. देखिए कब हुआ, कितना हुआ खर्चा? 2004-05 में 5 लाख का हुआ. कब बेचा इसको? 1920 में. ठीक है, ये कौन से फाइनेंशियल में खर्चा हुआ? 4-05 में. देखिए 4-05 में कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन कितना है? 113. बस कैलकुलेट करेंगे हम. अमाउंटिंग रुपीज 12,78,761. देन नेक्स्ट कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट देखिए कब हो रहा? इन द ईयर 2018-19 में हुआ. ठीक है, ऑफ रुपीज 11 लाख. देखिए 18-19 का आपका कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन कितना है? 280. नाउ दिस कम्स टू 11,35,357. बस सबको माइनस कर देंगे हम, विच कम्स टू माउंटेन रुपीज 54,95,882. This is LTCG. I hope you are understanding very well. Now let's take last example of this video.
मिस्टर वाई परचेज 1,000 12% डिबेंचर ऑफ एक्स वाई जेड लिमिटेड एट इट्स फेस वैल्यू ऑफ रुपीज 100 ईच ऑन 1st July 2009. Now these debentures are redeemed on 20th April 2019 at its face value of rupees 100 each. Now we need to compute capital gain of Mr. Z. अब देखिए आपको कौन कौन सी बातों यहाँ पर एग्जांपल में ध्यान रखना है। पहले तो आप देखिए यहाँ पर कौन सी कैपिटल गेन है, नेचर क्या है, डिवेंचर। डिवेंचर में पीरियड ऑफ होल्डिंग कितना होता है आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में, दैट इज अप टू 12 मंथ्स। 12 मंथ से ऊपर हुआ तो LTCA दैट इज लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट बन जाता होगा। अब देखिए मैंने आपको वहाँ बताया था ट्रांसफर, मैंने आपको बताया था कि क्या लिखा था, मैंने ऊपर आपका चार्जिंग सेक्शन क्या बोलता है आपको, कैपिटल गेन प्लस ट्रांसफर। क्या यहाँ पर कोई डिवेंचर सोल्ड कर रहे हैं? नहीं, यहाँ पर वर्ड लिखा है रिडीम। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि रिडीम को भी हम ट्रांसफर मानते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर इसको भी हम ट्रांसफर मानेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे, कंप्यूटेशन ऑफ कैपिटल गेन ऑफ मिस्टर वाई फॉर द असेसमेंट ईयर 2020-21। सेल्स कंसिडरेशन अमाउंटिंग रुपीज, देखिए फेस वैल्यू कितनी थी 100 और कितने डिबेंचर्स हैं 1,000, दैट इज 1 लाख, ठीक है, लेस इम्प्रूवमेंट ऑफ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। इम्प्रूवमेंट क्यों सर, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, जी हाँ। देखिए 9 साल तक उसको जो है होल्ड कर रखा, तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन तो इंडेक्सेशन तो होगा होगा। अब इंडेक्सेशन कैसे होगा, यहाँ पर देखिए, इन द केस ऑफ डिबेंचर्स एज वेल एज बॉन्ड्स देयर विल बी नो इंडेक्सेशन, ठीक है, मैं आपका लिखवा देता हूँ आपको। इन केस ऑफ डिबेंचर्स या बॉन्ड्स इन पे नो इंडेक्सेशन, ये हमेशा करना है, एक्सेप्ट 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 किस पे होगा, सोवरेन गोल्ड बॉन्ड पे होगा। लास्ट क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था ब्रीफ में कि सोवरेन गोल्ड पे तो इस पे इंडेक्सेशन होगा बट इस पे नहीं होगा, ठीक है। तो इस पे कॉस्ट ऑफ आपका जो एक्विजिशन होगा कितना आएगा, 1 लाख ही आएगा, इतने पे खरीदा था, इतने पे बेच दिया, दैट मीन्स देर विल बी नो कैपिटल गेन और लॉस। सो दिस इज द होल कंसेप्ट अबाउट मेथड ऑफ कंप्यूटेशन अंडर सेक्शन 48, ठीक है। वी हैव डिस्कस इन ब्रीफ हाउ टू कैलकुलेट कैपिटल गेन इन द केस ऑफ शॉर्ट टर्म एज वेल एज लॉन्ग टर्म। So in the next video we will discuss some more examples, some more, we will take some more cases. I hope you have understood very well. Thank you.